अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को क्लिक करें। मेरे चैनल में इन्फो बुक में खुश आमदीद। आज मैं लाया हूँ आपके लिए पेल वॉशिंग मशीन। अनबॉक्स करेंगे हमें इंशाल्लाह। बहुत ही अच्छी वॉशिंग मशीन है और उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। प्लीज़ आप मुझे कमेंट में बताइएगा। ये अनबॉक्स की मशीन हुई, इसमें सारा अंदर आपको सब चीज़ें की सारी खूबियाँ आपको दिखाएंगे। इसके अंदर बाहर जितना भी है सारा कुछ बहुत ही अच्छी मशीन है, बहुत रीज़नेबल प्राइसेस में है। इंशाल्लाह आप देखेंगे और हमें प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। मैं इसकी प्राइस वगैरह ये वो सब मेंशन कर दूँगा। आइए हम इनकी अनबॉक्सिंग देखते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। प्लीज़ कमेंट में लाजमी बताइए। आप इसमें 12 केजी तक आराम से कपड़े धो सकते हैं। बहुत अच्छी हार्ड प्लास्टिक बॉडी है, टूटने का कोई खदशा नहीं है। 5 साल तक इसकी वारंटी है स्पेयर पार्ट की और पूरी मशीन की आप क्लेम कर सकते हैं।